मुल्क भर में मानसून एक बार फिर इंतहाई फ़ाल और ख़तरनाक रुख इख्तियार कर चुका है। कहीं मूसलाधार बारिश से गर्मी से राहत मिल रही है, तो कहीं शदीद बारिश, आंधी और बिजली ने मामूलात ज़िंदगी को मुतासर करना शुरू कर दिया है। महकमा मौसमियात ने 16 अगस्त को मुल्क की 22 से ज़ायद रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ामी इलाकों में शदीद बारिश, गरज चमक, बिजली और 40 से 80 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से तेज़ हवाओं के चलने का अलर्ट जारी किया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक शुमाल मगरबी उत्तर प्रदेश और जनूब मगरबी राजस्थान के ऊपर बनने वाले दो चक्रदार हवाई निज़ाम इस खराब मौसम की बड़ी वजह है। इन मौसमी निज़ाम के असर से 21 अगस्त तक मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मानसून की सरगर्मियाँ शदीद रहने का इम्कान है।